So the rest of the chapter will come in your half yearly exam. Okay, so let's not talk about exam anymore now. You have maybe got so tired after giving your online exams. So let's start the new topic, that is the lazy frog. Before I will start this chapter, Elise crying tak tha. Okay, sorry bache, Robinson Crusoe tak nahi tha, sorry, crying tak tha. और रॉबिन्सन क्रूसो के बाद जितने भी आप जो चैप्टर हैं वो हम हाफ ईयरली के लिए प्रिपेयर करेंगे. ठीक है, थैंक यू एलिस. ओके, जस्ट अ सेक. सो इन दिस टुडे लाइव सेशन आफ्टर योर एग्जाम, योर एग्जाम हैज फिनिश्ड, वी विल स्टार्ट विद द न्यू टॉपिक, दैट इज द लेजी फ्रॉग. सो वी शुड स्टार्ट द क्लास. ऑलमोस्ट 34 स्टूडेंट हैज कम ऑनलाइन. लेट्स नॉट वेस्ट much time. So this is our poem, that is the lazy frog. This is the topic after my elder brother. Whoever has missed the session of my elder brother, I will send you the link by which you can revise that chapter. So before we will go to this, I want to ask all of you, what do you mean by lazy? Just tell me in the chat section, what do you mean by lazy? Inactive, very good. Unable to do work, very good. Niladri, Sedna slow, Vaibhavi slow. Okay, what else? Inactive. We have done this word so many times. Who is always sleepy? No, Samarpita, who is always sleepy? It means sleepy head. Inactive, slow. Okay, so inactive, when we become lazy and we don't feel like to do anything, we just want to chilled out and we want to relax, and we are not in the mood to do anything, and we just want to get relaxed and we don't want to do any work, then we become lazy. Inactive, idling. Please, I request all the students, keep your speaker mute. Please don't unmute your speakers. Okay, so inactive, sorry, lazy means inactive. So here is one lazy frog. He is very inactive right now. He is hoping, but in reality he is very lazy. Why he is lazy? Let's find out in the poem. Here is the name of frog is Fred. He is Fred. You can see how he is lying and breathing and thinking about any something. We don't know what he is thinking, but he is in a relaxed and chilled mood. He has become so lazy and inactive. See how he is lying on the leaf, and he is so chilled. He is staring at the sky and he doesn't feel like to do anything. So his name is Fred. His name is Fred. This is the name of frog. Fred is very lazy frog. See, you can see his position and you can judge that how inactive or lazy he seems to. कितना lazy लग रहा है, देखिए लेटा हुआ है. जब हम ऐसे लेटे होते हैं और कुछ सोच रहे होते हैं, तो how we become? We become inactive or lazy. ये frog है Fred, ये भी लेटा हुआ है
और वी डोंट नो व्हाट ही इज थिंकिंग अबाउट, बट द पोएट सेज ही इज अ लेजी फ्रॉग हु लॉल्स ऑल डे अपॉन अ लॉग. नाउ व्हाट इज लॉल्स मीन्स, टेल मी इन द चैट सेक्शन फास्ट. लॉल्स fast. What do you mean by lols? Nobody is answering. Wait a minute. Okay. To lie in relaxed manner. Yes, Tejasri. To lie around lazily. See, ye jis position mein ye frog leta hua hai, इस पोजीशन को ही लॉल्स कहते हैं. लॉल्स मींस एकदम रिलैक्स्ड पोस्चर में. जब हम कई बार टीवी देख रहे होते हैं, हमारे हैंड्स पूरे हमारे जो नेक होता है उसके ऊपर होते हैं, और हम एकदम पैर को एकदम स्प्रेड करके और आराम से बहुत सारी पिलोज अपने नीचे लगा के और एकदम फ्री होके जब टीवी देखते हैं, सो इन दैट सिचुएशन वी आर इन द लॉल्स पोजिशन. जब हम एकदम रिलैक्स पोस्चर में होते हैं, पोस्चर मतलब जो हमारी बॉडी का स्ट्रक्चर है उस पोस्चर में लेटे होते हैं, जैसे अभी ये फ्रॉग है, ये लॉल्स हो रखा है. लॉल्स मीन्स एकदम रिलैक्स पोस्चर में है, कोई एक्टिविटी नहीं कर रहा, जस्ट लाइज इन अ रिलैक्स्ड पोस्चर. सो हिज नेम इज फ्रेड एंड ही इज लेजी. व्हाई ही इज लेजी? लॉल्स ऑल डे अपॉन अ लॉग. लॉग मीन्स क्या होता है, जल्दी बताएंगे. लॉग क्या होता है? लॉग, टेल मी फास्ट, जल्दी बताएंगे बच्चे. लॉग क्या होता है? बहुत सारे बच्चों ने लॉग अपने आसपास देखा होगा. लकड़ी का जो बचा हुआ टुकड़ा होता है, जो रिमेनिंग पार्ट होता है, बीच की ट्रंक होती है. ओके, ट्रंक ऑफ ट्री दैट हैज बीन कट. यस समर्पिता, स्टेम, ट्रंक ऑफ द ट्री, ट्रंक ऑफ अ ट्री दैट हैज कट. यस बच्चे, जो लॉग होता है वो जो लकड़ी का बहुत बड़ा ट्री होता है, उसका जब आधा ऊपर का पार्ट कट जाता है, लीव्स का पोर्शन कट जाता है, उसका जो ट्रंक वाला पोर्शन बचता है, सो उसी को कहते हैं लॉग. अब ये फ्रॉग है, इसका नाम फ्रेड है, ये बहुत इनएक्टिव है, ये बहुत ही लेजी टाइप का है, ये रिलैक्स पोस्चर में पूरे दिन एक लकड़ी के टुकड़े पर लेटा रहता है. क्यों लेटा रहता है? क्योंकि वो इनएक्टिव है, क्योंकि वो बहुत लेजी है. जैसे संडे के दिन हम भी बहुत लेजी हो जाते हैं ना, क्योंकि क्लास नहीं होती है, स्कूल नहीं होता. तो दैट्स वाई जो फ्रेड है वो तो रोज ही ऐसा रहता है, इनएक्टिव और लेजी सा. सो He always manages to shirk doing a single stroke of work. Now tell me the shirk means. What do you mean by shirk? Shirk. Tell me. What do you mean by shirk? To not do something you should do. Okay, very good. To avoid doing work, yes. जब किसी काम को हम करने के लिए अवॉइड करते हैं, जैसे मम्मी पापा ने बोला कि टीवी बंद करके पढ़ने बैठ जाओ, और हमने अपने मम्मी पापा की बात को अवॉइड कर दिया, हमने अपनी मम्मी पापा की बात को सुनकर अनसुना कर दिया कि कोई बात नहीं बाद में हो जाएगा, देखते हैं या कुछ है, हम इनएक्टिव लेजी होके पढ़ रहे हैं, मम्मी पापा की बात को अवॉइड कर रहे हैं. शक मीन्स किसी चीज को अवॉइड करना, कोई काम को अवॉइड करना. अवॉइड मतलब बिल्कुल देख के अनदेखा कर देना. सो जो फ्रेड था वो एक तो बहुत लेजी और इनएक्टिव था, उसे क्या पसंद था, पूरे दिन एक लकड़ी के टुकड़े पर लॉल्स पोजीशन में, मतलब रिलैक्स पोजीशन में पड़े रहना पसंद था. ही ऑलवेज मैनेजेस टू शक, उसे हमेशा क्या करने को मन करता था, वो हर काम को अवॉइड करता था. उसकी मम्मी कहती थी ये कर लो तो वो अवॉइड करता था, हर काम को वो सिर्फ सुनकर अनसुनी अनदेखा कर देता था. डूइंग अ सिंगल स्ट्रोक ऑफ वर्क, वो एक भी काम को करने के लिए वो क्या करता था, एकदम मना कर देता था, कोई एक सिंगल काम भी वो नहीं करना चाहता था, हर काम के लिए वो सिर्फ
अवॉइड कर देता था, सुन के अनसुनी कर देता था, देखकर अनदेखा कर देता था। और जैसे कई बार आप भी अपनी मम्मी पापा की बात को सुनकर अनसुनी करते हैं, जब लेजी इन एक्टिव बन जाते हैं, करते हैं ना सभी बच्चे, तो फ्रेड भी ऐसा ही बच्चा था। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। हिज पुअर ओल्ड मदर कॉल्स इन वैन, कम इन एंड हेल्प। जो उसकी मम्मी थी वो क्या करती थी, उसको बुलाती थी और बोलती थी कि तुम आओ और मेरी हेल्प करो। जो उसकी मम्मी थी वो क्या बोलती थी, तुम आओ और मेरी हेल्प करो। क्यों हेल्प करो, किस काम में हेल्प करो? जो जो फ्रेड था उसे तो लेटना, लॉक पर एकदम रिलैक्स पोस्चर में लेटे रहना, इनएक्टिव रहना, लेजी रहना पसंद था। लेकिन उसकी मम्मी क्या कहती थी उसको कि आओ और ये वेस्ट जो तरीके से तुम लेटे हुए हो, तरीके से मत लेटो, मेरी आओ और मेरी मदद करो। नहीं तो ये जो तुम हर काम को अवॉइड कर रहे हो, हर काम को देखकर अनदेखा कर रहे हो, हर काम को सुनकर मम्मी पापा की बात को अनसुना कर रहे हो, ये अच्छी चीज नहीं है। तो उसकी मम्मी ने कहा आओ और तुम मेरी मदद करो। अब देखो मम्मी ने काम के लिए बुलाया, तो ये जो छोटा सा फ्रेड है इसकी एक्सप्रेशंस देखेंगे हम, ये कैसे गुस्से में आ गया। मम्मी ने काम के लिए बोल दिया ना, तो इसको अब क्या हो रहा है, ये बहुत ज्यादा गुस्से में आ रहा है कि मम्मी ने मुझे काम के लिए बुला लिया। ऐसे करते हो ना आप लोग भी, अवॉइड करने करते हो किसी काम को, जब मम्मी पापा से डांट पड़ जाती है तो फिर ऐसे एक्सप्रेशन देते हो, होता है ना ऐसा। तो जब उसकी मम्मी ने उसको बुलाया कि तुम ये जो यूजलेसली ये लेटे हुए हो, या ये जो फालतू में लॉक के ऊपर इनएक्टिव होके लेटे हो, काम को अवॉइड कर रहे हो, श्रक कर रहे हो और कोई भी एक सिंगल काम नहीं कर रहे, तो तुम आओ और मेरी हेल्प करो, उसकी पुअर मदर कहती है और फ्रेड को बुलाती है। यस बिनीत, इन वैन मीन्स जब कोई चीज यूजलेसली होती है, जिसका यूज ना हो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चे। इट डज नॉट बॉदर टू मूव 2 inches। सी कितना इनएक्टिव हो गया है ये, तो कि 2 inch भी मूव नहीं करना चाहता, मतलब अपनी पोजीशन में है और वो लॉक के ऊपर लेटा हुआ है और वो अपनी पोजीशन से हिलना नहीं चाहता, बिल्कुल मूव नहीं करना चाहता, 2 inches भी हिलना नहीं चाहता, ठीक है। मच प्रेफरिंग टू बी एक्सट्रीमली हार्ड ऑफ हियरिंग। वो क्या प्रेफर करता है, प्रेफर मतलब टू चूज समथिंग, ज्यादा बेहतर समझता है करना, वो क्या चुन लेता है कि हिलने से तो बेटर है कि मैं मम्मी की बात को सुनकर अनसुना कर दूं। हार्ड ऑफ हियरिंग, हार्ड ऑफ हियरिंग होता है डीप, जिनको सुनाई नहीं देता, तो वो 2 inch भी हिलना नहीं चाहता, वो प्रेफर करता है, वो ज्यादा इस चीज को प्रेफर करता है, वो इस चीज को चुनता है कि मैं अपनी मम्मी की बात को सुनकर अनसुना कर देता हूँ और एकदम एक्सट्रीमली, एक्सट्रीमली मतलब बहुत ज्यादा डीप बन जाता हूँ, डीप मतलब हार्ड ऑफ हियरिंग, सुनकर अनसुनी कर देता हूँ अपनी मम्मी की बात को, अवॉइड कर देता हूँ और मैं 2 inch भी हिलना नहीं चाहता। ये कौन सोच रहा था, मम्मी, मम्मी सोच रही थी कि कौन सोच रहा था, जल्दी बताएंगे मुझे, अगर आप लोगों ने ठीक से सुना हो तो नाम बताओ उस छोटे से फ्रॉक के बेबी का, नाम बताओ। वेरी गुड, कौन सोच रहा था ये, मम्मी तो नहीं सोच रही थी ना बेटा। हाँ, फ्रेड सोच रहा था, फ्रेड सोच रहा था कि मैं 2 inch भी नहीं हिलना चाहता और मैं ज्यादा बेटर इस चीज को पसंद करूंगा करना कि मैं मम्मी की बात को सुनता ही नहीं हूँ, मम्मी की बात को डीप मतलब मैं डीप बन जाता हूँ, बिल्कुल उनकी बात को सुनकर अनसुनी कर देता हूँ, क्योंकि वो तो लेजी था, इनएक्टिव था। देखो अब ये कैसी पोजिशन में आ गया है, ये मम्मी पापा की बात को सुनकर अनसुनी कर दी इसने और ये 2 inch भी हिलता नहीं है, और किस चीज को ज्यादा सुन लेता है जाकर कि मैं मम्मी की बात को सुनकर अनसुनी कर देता हूँ और मैं बिल्कुल सुनाई ना देने वाले डीफ लोगों की तरह बिहेव करता हूँ। देखो अब आंखें बंद करके बैठा है, मम्मी की बात नहीं सुन रहा, अब क्या लगता है इसकी मम्मी की पिटाई करेगी इसकी? आपकी मम्मी करती है सबकी पिटाई जब आप लोग नहीं सुनते, श्रक करते हो, अवॉइड करते हो, करते हो। सैन ने लिखा सबसे पहले, यस वेरी गुड बेटा,
वट ऑनेस्टी। हाँ पिटते हो ना जब मम्मी पापा की बात को अवॉइड करते हो। अब देखते हैं इसकी मम्मी इसकी पिटाई लगाती है कि क्या करती है। ठीक है चलो। तो फ्रेड क्या कर रहा है अब, उसने तो इतना आलसी हो चुका है, उसे एकदम रिलैक्स पोस्चर में देखो लॉक के ऊपर पड़े रहना पसंद है, एकदम कोई काम करना नहीं पसंद, 2 इंच हिलना नहीं पसंद। वो सोचता है कि मैं मम्मी पापा की बात को एकदम अवॉइड कर दूं तो ज्यादा बेटर है, मैं डीफ की तरह बिहेव करता हूँ कि मुझे कुछ सुनाई नहीं दे रहा है ना। जब उसकी मम्मी उसको बुलाती है कि आओ मेरी मदद करो, तो वो सुन के अनसुनी कर देता है, अवॉइड कर देता है और एकदम लॉल्स यानी कि रिलैक्स पोस्चर में एकदम लेटा रहता है। देखो इसका रिलैक्स पोस्चर कैसा है लॉक के ऊपर, ही लाइज देयर इन अ साइलेंट हीप। अब हीप क्या होता है, हीप होता है किसी चीज का ढेर, किसी चीज अ लार्ज नंबर, हीट मीन्स लार्ज नंबर, सॉरी हीट नहीं, हीप मीन्स लार्ज नंबर, कोई चीज किसी चीज का ढेर लगा होता है ना, पाइल। यस उदीप वेरी गुड बेटा, पाइल बीनीथ सॉरी। तो हीप मीन्स पाइल अ ग्रेट नंबर, जो कोई चीज का ढेर लग जाता है हमारे घर में। जैसे मम्मी बहुत सारी साबुन की नहाने वाले सोप की ले आती हैं, तो घर में कई बार चीजों का ढेर लग जाता है, भूल जाती है मम्मी पहले की। तो हीप मतलब किसी चीज का ढेर लग जाना घर में, बहुत सारी वो चीज हो जाना क्वांटिटी में, अ लार्ज नंबर पाइल। ठीक है एंड स्टेयर्स कन्वीनियंटली अस्लिप। कन्वीनियंटली क्या होता है मुझे बताएंगे, कन्वीनियंटली जल्दी बताएंगे, विच इज इजी। कन्वीनियंटली मीन्स इजी, जब ही लाइज देयर इन अ साइलेंट हीप, वो वहां पर एकदम साइलेंट पोजीशन में, जैसे ढेर पड़ा होता है ना और हिलता नहीं है, वैसे पड़ा हुआ है एक जगह पर, इतना इनएक्टिव हो चुका है, एंड स्टेज कन्वीनियंटली अस्लीप। और वहां पर कैसे रहता है, इजी पोजीशन में, जैसे वो सो रहा हो, वो एकदम इनएक्टिव होकर ऐसे पड़ा हुआ है जैसे कोई ढेर पड़ा होता है ना वैसे, जो बिल्कुल हिलता नहीं है, जो बिल्कुल चुपचाप रहता है, उस ढेर के तरह वो फ्रॉग पड़ा हुआ है, एकदम इजी पोजीशन में है, एकदम इजी पोजीशन में वो सो रहा है। यस लाइक अ स्टैचू, वो इतना इनएक्टिव हो चुका है। अब क्या होता है देखते हैं, उसकी मम्मी उसकी पिटाई लगाती है कि प्यार से समझाती है। इफ अ लेडी फ्रॉग सॉरी इफ अ लेडी फ्रॉग होप पास्ट यू हैड थिंक ही वुड गेट अप एट लास्ट टू बो एंड हेल्प हर ऑन हर वे। अब क्या होता है, जब वो ध्यान से देखता है, अगर उसके पास से कोई लेडी फ्रॉग गुजरती है और होप करती हुई कोई लेडी फ्रॉग आती है, तो यू हैड थिंक ही वुड गेट अप एट लास्ट टू बो। तुम्हें क्या लगता है, अगर उसके आसपास एक लेडी फ्रॉग आए तो क्या वो उठता, क्या वो हिलेगा, क्या वो मूव करेगा और उसकी मदद करने के लिए जाएगा, क्या वो ऐसा करेगा वो लेजी फ्रॉग? मुझे आंसर बताओ आप, क्या वो करेगा कि कोई लेडी फ्रॉग आई है और उसकी मदद करने वो जाएगा खुशी खुशी, क्योंकि वो तो बहुत इनएक्टिव हो गया, अपनी मम्मी की बात नहीं सॉरी अपनी मम्मी की बात नहीं सुन रहा है, एकदम इनएक्टिव होके पड़ा हुआ है, एकदम लोअर पोजीशन में, हर काम को अवॉइड कर रहा है, लॉक के ऊपर पड़ा हुआ है, जब मम्मी बुला रही है आओ हेल्प करो तो वो सुन के अनसुनी कर रहा है। वो तो नहीं, मुझे तो नहीं लगता, सारे बच्चों को भी लगता है कि वो कोई लेडी फ्रॉग आ जाए कि भगवान खुद आ जाए, और लेकिन वो हेल्प के लिए नहीं जाएगा क्योंकि वो तो इतना इनएक्टिव हो चुका है ना, उसे तो लेटे रहना, ढेर की तरह एक जगह पड़े रहना, कि जैसे एक कोई चीज साइलेंट उसमें पड़ी रहती है बिना हिले, 1 इंच भी वो 2 इंच भी हिलना नहीं चाहता। तो जो अगर लेडी फ्रॉग वहां आई तो वो क्या हिलेगा, वो झुकेगा, उसकी मदद के लिए आएगा? चलिए देखते हैं आता है कि नहीं। बट नो आई एम अशेम्ड टू से दैट व्हेन अ लेडी फ्रॉग कम्स बाय ही डज नॉट ओपन अप वन आई। लेकिन क्या हुआ, वो तो एक लड़की जब उसके पास से लेडी फ्रॉग गुजरी और उसने उसको हेल्प के लिए बुलाया, वो तो तब भी नहीं हुला हिला। कितना अशेम्ड पर्सन है, कितना अशेम्ड फ्रॉग है, अशेम्ड मतलब बिल्कुल जिसको शर्म नहीं आती हो,
जो जिसे किसी बात की शर्म नहीं लगती हो। ये कैसा फ्रॉग है जिसको शर्म ही नहीं आ रही है? देखो वहां से एक लेडी फ्रॉग गुजर रही है, उसे हेल्प मांग रही है, बट वो सुन के अनसुनी करती, एक आंख खोलकर सिर्फ उसको देख रहा है और अवॉइड कर रहा है उसे। कैसा फ्रॉग, उसकी मदद के लिए भी नहीं गया। हाउ अशेम्ड फ्रॉग इज ही, कितना बेशरम टाइप का। विनीत वेरी गुड, कितना बेशरम टाइप का फ्रॉग है ये फ्रेड। टू से दैट व्हेन अ लेडी फ्रॉग कम्स बाय ही डज नॉट ओपन वन आई, अपनी एक आंख भी खोलकर नहीं देखी उसने। देखो कैसा बुद्धू। शॉमिक कह रहा है बुद्धू है, बुद्धू नहीं है बेटा, बेशरम है वो। उसे इनएक्टिव हो चुका है, इतना आलसी हो चुका है। मैम बहुत ही बेशरम है ये। नहीं बेटा ऐसे नहीं बोलो। तो उसको शर्म नहीं आ रही कि एक लड़की लेडी फ्रॉग उससे हेल्प मांग रही है, वो सुन के अनसुनी कर रहा। जब वो अपनी मम्मी की बात नहीं सुन रहा तो वो लेडी फ्रॉग की कैसे सुनेगा, नहीं सुनेगा ना। वो एक आंख खोलकर भी बॉदर नहीं करता कि मैं आंखें खोलकर देख, देखा कितना इनएक्टिव फ्रॉग था। तो चलिए आज इसके हम कुछ न्यू वर्ड्स तो नहीं करवाऊंगी आज मैं, न्यू वर्ड्स हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। अगर आपके पास कोई क्वेरी है तो यू कैन आस्क मी, मैं चैट सेक्शन में आ रही हूँ, 2 मिनट रुकेंगे बेटा। हाँ सो नाइस चैप्टर शॉमिक घोष। बेटा चैप्टर नहीं, दिस इज पोयम। ओके बच्चे, हाँ अच्छी लगी पोयम है ना। एक सेकंड रुकेंगे बेटा, मैं चैट सेक्शन में आ रही हूँ। अगर आप लोगों को कोई क्वेरी है, कैसी पोयम थी, अच्छे से समझ में आई, आई होप आपको अच्छे से समझ में आई होगी, आपने एंजॉय किया होगा। मैंने पीपीटी में भी काफी इफेक्ट डाले थे, वो सोता हुआ, वो एकदम इनएक्टिव होके पड़ा हुआ है। सो आई होप यू एंजॉय दिस पीपीटी एंड माई क्लास। सो कोई क्वेरी है आप लोगों के पास तो पूछ सकते हैं। मैम पोएम वॉज वेरी इंटरेस्टिंग। ओके 1 मिनट रुकेंगे बच्चे। मैम व्हाट इज मीनिंग ऑफ वेन? बेटा वेन नहीं है, इन वेन है वो, इन और वेन साथ में है और उसका एक मीनिंग निकलता है जिसका मतलब होता है यूजलेसली। यूजलेसली मतलब जिसका कोई इस्तेमाल ना हो। जब उसकी मम्मी उसको बुलाती है कि भाई बिना किसी काम के, उसकी मम्मी कहती है इधर आओ मेरी हेल्प करो, तो वो सुन के अनसुनी कर देता है। इन वेन, मम्मी जब उसकी बुलाती है मतलब ऐसे ही बुला लेती। कई बार होता है ना, मम्मी को हमारे को हक करने का मन होता है तो मम्मी हमें ऐसे ही बुला लेती है सिर्फ हक करने के लिए। तो उसकी मम्मी ने उसको ऐसे ही बुलाया कि आओ मेरी मदद करो, लेकिन वो सुनकर अनसुनी कर देता है। और आज हमारी क्लास में एक नया स्टूडेंट ऐड हुआ है, दैट इज अंकिता सिन्हा। तो मैं अंकिता से बोलूंगी कि वो अपना स्पीकर अनम्यूट करके और अपना इंट्रोडक्शन सभी बच्चे को दो। सभी बच्चे अपना म्यूट ही रखेंगे, लेकिन अंकिता सिन्हा अपना इंट्रोडक्शन देगी। और मैं उनकी स्क्रीन को भी बोलूंगी कि वो अपनी स्क्रीन शेयर करके हमें अपना दिखाएं फेस, क्योंकि अभी तक हम अंकिता सिन्हा से मिले नहीं है। तो बेटा अपना स्पीकर आप अनम्यूट करेंगे अंकिता, और रुकिए मैं ही कर देती हूँ बेटा। हेलो 1 मिनट रुकेंगे बच्चे। अंकिता अपना जो कैमरा बेटा ऑफ करेंगे। ओके शी इज अंकिता सिन्हा आवर न्यू स्टूडेंट। प्रांतिक हैज गॉन टू द ONGC। एट द प्लेस ऑफ प्रांतिक न्यू गर्ल हैज कम इन आवर क्लास। सो आई वेलकम अंकिता इन दिस 5th A क्लास। आर यू विद योर मॉम? आप अपनी मम्मी के साथ हो बेटा? नो मैम। ओके आप ठीक हो बेटा? अभी कैलाश शहर में रहते हो? यस मैम। ओके हैव यू बेटा, कैमरे के सामने अपना फेस कीजिए, मोबाइल ठीक से दे। हाँ अब ठीक है। तो हाँ वेरी गुड। तो आपको क्लास अच्छी लगी इंग्लिश की? हैव यस मैम। यू एंजॉय द क्लास? आपको समझ आई पोएम बेटा? यस मैम। ओके ठीक है। आप अपने जितनी भी क्लासेस होंगी बेटा आप अच्छे से लेंगे, और जितना भी पेंडिंग वर्क है मैं एक बच्चे का नंबर दे दूंगी, आप उनसे कॉपी कर लेंगे। अगर फिर भी प्रॉब्लम है तो मेरा यूट्यूब चैनल है, उसमें आपको सारी वीडियोस मिल जाएंगी, ठीक है? मैम। और कोई प्रॉब्लम हो तो जस्ट गिव मी अ कॉल। ओके बच्चे ओके मैम। ओके, आप म्यूट कर लीजिए बेटा स्पीकर। सो शी इज नाउ अंकिता सिन्हा अ न्यू स्टूडेंट इन आवर क्लास। सो अगर आपको चैप्टर से रिलेटेड अब कोई क्वेरी है तो बच्चे जल्दी से पूछ सकते हैं मुझसे।
रूमित कह रहे दिस इज वेरी नॉटी फ्रॉग. यस मैम प्रांतिक चला, यस बेटा प्रांतिक चला गया असलम. मैम व्हाट इज द मीनिंग ऑफ स्ट्रोक? ओके मैम प्रांतिक चला गया. अनुद्री, हाँ बेटा अनुद्री प्रांतिक चला गया और डोंट वरी के वो चला गया है, मतलब आप लोग कांटेक्ट में रह सकते हैं ना फोन पर, तो कोई दिक्कत नहीं है. ठीक है, स्ट्रोक होता है बेटा कोई भी, जैसे उसने बोला था सिंगल स्ट्रोक ऑफ वर्क, वो एक छोटा सा भी कोई भी एक काम है वो जो करना नहीं चाहता, वो बस उसी पोजिशन में लेटे रहना चाहता है. सो स्ट्रोक मीन्स छोटा सा भी कोई भी एक कोई काम, इतना सा भी वो करना नहीं चाहता. स्ट्रोक दो वर्ड होते हैं, दो मीनिंग. स्ट्रोक मीन्स किसी चीज को हिट करना, जैसे हम कोई गेम खेलते हैं जिसमें हमें स्ट्रोक मारना होता है, हिट करना होता है. जैसे सॉरी जब आप पोलो खेलते हैं तो पोलो में आपको स्ट्रोक मारना पड़ता है. ठीक है, और उस गेम में जब स्ट्रोक मतलब हिट करना होता है उसी को बोलते हैं. कोई एक काम भी वो करना नहीं चाहता जो हमारा फ्रेड फ्रॉग है. ओके व्हाट इज द मीनिंग ऑफ प्रेफरिंग? प्रेफरिंग मतलब टू चूज समथिंग. अगर मैं आपको बोलूँ आपको कॉफी ज्यादा पसंद है या टी ज्यादा पसंद है, तो आप क्या बोलोगे? मैं कॉफी ज्यादा प्रेफर करूंगी, मतलब प्रेफर मतलब मैं उसको ज्यादा इंपॉर्टेंस दूंगी कॉफी को, या मैं कॉफी को चुनूंगी. तो प्रेफर मतलब किसी चीज को चुनना, टू चूज समथिंग. ओके टू सिलेक्ट समथिंग, किसी चीज को इंपॉर्टेंस देना. ओके वेलकम अंकिता मैम. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ एक्सट्रीमली? एक्सट्रीम एक्सट्रीमली मतलब अति, बहुत ज्यादा. एक्सट्रीम मतलब बहुत ज्यादा कोई चीज एक्सट्रीमली करना. जैसे अभी आप लोग एक्सट्रीमली मोबाइल फोन से गेम खेल रहे हैं, एक्सट्रीमली टीवी, एक्सट्रीमली गेम खेल रहे होंगे, बाहर अपने एंजॉय कर रहे होंगे, तो एक्सट्रीमली मतलब बहुत ज्यादा. जिनेश मैम क्लास क्या खत्म है? हाँ बेटा बस मैं क्वेरी ले रही हूँ, 5 मिनट में क्लास खत्म करके मैं इसकी आपको पीपीटी भेजूंगी. आप इस पोएम को रिसाइट करेंगे और अच्छे से लर्न करेंगे, क्योंकि बहुत इजी और इंटरेस्टिंग पोएम है, सभी बच्चे इस पोएम को लर्न करेंगे. ओके मैम यू एक्सप्लेन द पोएम वेरी नाइसली, थैंक यू समर्पिता. मैम चयन मैम मम क्या क्लास से है? मम मतलब मम नहीं समझ आया. ओके चलिए बेटा 10 बज गए हैं. आई डोंट थिंक सो कि आज ही मुझे न्यू वर्ड्स और क्वेश्चन आंसर करा देने चाहिए. अगली क्लास में हम न्यू वर्ड्स और क्वेश्चन आंसर करेंगे. वेरी फनी पोएम. यस बेटा एलीज बहुत अच्छी पोएम थी. और आप फ्रेड की तरह अब इनएक्टिव और लेजी लॉल्स होके मत पड़े रहिएगा, अपनी अच्छे से पढ़ाई कीजिए. आई होप आपने एग्जाम दिए हैं, अच्छे से मेहनत की है. मुझे पता है इंग्लिश में कई बच्चों को बहुत ज्यादा मार्क्स की वजह से उनका मूड खराब है, बट डोंट वरी कोई बात नहीं. जब ऑनलाइन एकदम से कोई एग्जाम देते हैं तो कोई नई चीज सीखने में टाइम लगता है ना, तो हम नेक्स्ट एग्जाम में और इससे बेटर करने की कोशिश करेंगे. ठीक है, तो उसको माइंड नहीं करना कि मेरे नंबर कम हो गए, कोई बात नहीं. जब नंबर कम होते हैं तो हमें ज्यादा मेहनत करने के लिए मोटिवेशन मिलता है. ठीक है मैम, टुडे क्लास इज वेरी नाइस, थैंक यू बेटा. ओके नाउ टेक केयर एंड हैव अ नाइस डे. और पीपीटी को दोबारा एक बार देखेंगे, पोएम को लर्न करेंगे सभी बच्चे. बाय बच्चे, स्पीकर को अनम्यूट करके बाय नहीं करेंगे, आप सभी बच्चे खुद ही एग्जिट करेंगे. ठीक है बेटा, बाय. Thank you.